नमस्कार दोस्तों, जैसे कि हम सब जानते हैं कि प्लास्टिक्स हमारे पर्यावरण को कितना नुकसान करता है। हम चारों तरफ की जो प्राकृतिक सुंदरता है वो प्लास्टिक की वजह से किस तरह से बर्बाद हो चुकी है। हम एक छोटी सी पहल कर सकते हैं। अगर हम नहीं मैं और आप कोई वो एनवायरमेंटलिस्ट नहीं है कि घर घर जाके प्लास्टिक के कूड़े उठाएं या लोगों को अवेयर करें, लेकिन हम खुद से अपनी तरफ से एक छोटा सा कदम उठा सकते हैं जिससे हम इस तरह से फैले हुए प्लास्टिक्स को रोक सकते हैं। इस तरह के प्लास्टिक्स को हम पर्यावरण में जाने से रोक सकते हैं। हम रोज़मर्रा की जिस छोटी छोटी चीज़ें हैं, जैसे आप बच्चे हो तो आप चिप्स खाते हैं, ये खाते हैं, तो वो उसको हम कैसे रोकें, उसको हम पर्यावरण में वापस जाने से कैसे रोकें, जिससे ये प्लास्टिक्स पर्यावरण में ना जाते हुए हम किसी एक रिसाइकल बिन में जा सके। और इसके लिए बस एक छोटा सा कदम ये उठाना है कि आपको एक ऐसा प्लास्टिक्स बैग्स बनाना है जिसमें आप रोज़मर्रा की जो भी चीज़ें हैं, जैसे कि आप रैपर है या फिर बिस्किट्स हैं, आप जो भी खाते हो, जो भी खा रहे हो, रैपर्स हैं या बिस्किट्स हैं या फिर ये प्लास्टिक्स की बॉटल्स हैं, इस तरह के कूड़े को आप डायरेक्ट प्लास्टिक्स वाले कूड़े को रोज़मर्रा के डस्टबिन में ना डालते हुए इनको एक कलेक्ट करें। मैं जानती हूँ कि ये हर पेरेंट्स के लिए मुश्किल होता है, बड़ों के लिए मुश्किल होता है कि हर चीज़ को संभाल के रखना, लेकिन अगर आप एक हैबिट बनाएं कि गीला कूड़ा और सूखा कूड़ा, तो ये प्रैक्टिस में लाना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन बस ये नोट रखें कि जो भी कोरा प्लास्टिक्स हैं, जो भी पर्यावरण में जाके नुकसान पहुंचा सकता है, जो भी कोरा प्लास्टिक्स हैं, जो भी प्लास्टिक्स हैं, उनको आप, चाहे वो पेन का ढक्कन ही क्यों ना हो, चाहे वो पेन का ढक्कन ही क्यों ना हो, चाहे वो एक छोटा सा बॉक्स या बच्चों का खिलौना या फिर एक छोटी सी पेन की ढकनी को, इन सब को आप एक प्लास्टिक थैले में रखें। बच्चों को बोले कि आपका जो भी रियूजेबल पेन्स हैं, प्लास्टिक्स हैं, वो सब एक बैग में डाल दिया जाए। और इस तरह से हम जितना भी प्लास्टिक्स हैं, कोरा प्लास्टिक जिसमें स्मेल ना आती हो वैसा, और उनको कलेक्ट करें, उनको डायरेक्ट डस्टबिन में ना डालें। और जैसे जैसे समय प्लास्टिक का ये बैग्स भर जाता है तो इसे डस्टबिन में या कूड़े वाली को, या फिर जो रिसाइकल वाले जो उठाने आते हैं, प्लास्टिक्स की थैलियाँ उठाने अपने आसपास देखते हैं कि वो जो सिर्फ प्लास्टिक कलेक्ट करने वाले थे, आप उनको दे दीजिए, जिससे कि ये प्लास्टिक्स नेचर में नहीं जाएगा। और ये जो हार्मफुल जो जानवरों को हमारी वजह से प्लास्टिक्स को, इस तरह से प्लास्टिक्स खाने से किसी जानवर की हमारी वजह से मौत नहीं होगी। अगर हम ये कर पाएँ तो हम शायद पर्यावरण को थोड़ी बहुत मदद कर सकते हैं। एक छोटा सा कदम किसी जानवर को, किसी जीव को हमारी वजह से होने वाले नुकसान से बचा सकता है। प्लीज़ आप क्या एक कोशिश कीजिए ताकि हज़ारों जानवरों को इन प्लास्टिक के जहर से हम बचा सकें।